ਆਪਾਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਰੇਲੇ ਭਰ ਕੇ। ਇਹ ਕਰੇਲੇ ਵੱਡੇ ਸੀ ਜੀ ਤੇ ਆਪਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਧੇ ਅੱਧੇ ਵੀ ਕਰ ਲਏ। ਇਦਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰੇਲੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਆ ਹੈਗੇ ਪਿਆਜ਼ ਜੀ, ਕਿਲੋ ਹੀ ਆਪਣੇ ਕਰੇਲੇ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਕਿਲੋ ਹੀ ਆਪਣੇ ਪਿਆਜ਼ ਆ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਕੜਾਈਏ ਰੱਖ ਲਏ ਜੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਜੀ ਇਹ 'ਚ ਤੇਲ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਆਪਾਂ ਫਰਾਈ। इधरले पासे आप भुनांगे जी प्याज अपने, ठीक है जी। सारे नूं पहला पावांगे आप जीरा जी, आ देखो जी आप जीरा एक चमचा पावांगे जी जीरे का। ते हुण आपां पावांगे जी प्याज। इधर पावांगे जी आपां करेले। हाँ जी, आप लूण मिर्च पावांगे जी। अपने प्याज भुज गए जी। नमक जी और हल्दी पाउडर जी और यह मिर्च पाउडर, ठीक है जी। इन्हूं आपां मिक्स करांगे। हुण आपां मिक्स कर लिया जी। हुण आपां इहदे विच पावांगे जी प्याज जिहड़े अपने भुज गए। हुण आपां पावांगे जी इह 'च टमाटर की ग्रेवी। ये रेडीमेड आउंदी है जी, तुसीं फ्रैश भी पा सकते हो। लो जी, अपना मसाला तो रेडी हो गया जी। हुण आपां गैस करांगे जी बंद। हाँ जी, आप आए भर के जी मसाला अपना पहले तैयार कर लिया सी आपां। आ देखो जी, ये आप भर ले जी। शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो। लेकिन पम्मी दी रसोई आर्टिस्ट पम्मी जस्सल जी लाइक जरूर करना।